लेकिन हम लोग गए थे एक एडवेंचर पे। गाइस, क्या आप लोगों ने कभी हेलीकॉप्टर में राइड किया है? क्या आप कभी हेलीकॉप्टर में बैठे हैं? हम लोग भी नहीं बैठे थे इससे पहले, और मुझे उम्मीद है कि ज़्यादातर लोग नहीं बैठे होंगे, क्योंकि भाई हेलीकॉप्टर में बैठना जनरली तो मिलता नहीं है, हमें भी नहीं मिला था। तो हमने सोचा कि क्यों ना दुबई सिटी को हेलीकॉप्टर से देखा जाए, आसमान की ऊंचाइयों से। और साथ ही साथ में मेरा फर्स्ट हेलीकॉप्टर एक्सपीरियंस भी था, तो वो आज के वीडियो में शेयर करने वाले हैं। आपको दिखाएंगे दुबई का नज़ारा हेलीकॉप्टर के नज़र से, यानी कि एक बर्ड आई व्यू पूरे सिटी का। तो देखते गाइस कितना मजा आता है इसमें। वैसे हमें पता है बहुत ज्यादा मजा आया गाइस, तो सब लोग वीडियो को लाइक का बटन जरूर दबा देना। और अब आप देखो दुबई के नज़ारे हेलीकॉप्टर से। चलो।